नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को आज इस वीडियो में हम खांसी रोग को कैसे ठीक किया जाता है। क्योंकि इस समय मौसम का परिवर्तन हो रहा है। जब मौसम का बदलाव होता है तब बहुत से लोगों को एलर्जी की खांसी आने लगती है या किसी को अस्थमा की खांसी है, चाहे तो कुकर खांसी हो, काली खांसी होती है। ये काली खांसी एक बहुत भयानक खांसी होती है जो बच्चों को छोटे होती है। इतना खांसते हैं कि उनकी आंखें एकदम बाहर निकलने लगती हैं, आंसू आ जाते हैं और लगता है कि दिल एकदम बैठ जाएगा। इसलिए चाहे तो सूखी खांसी हो या काली खांसी हो या तर खांसी हो या मौसमी खांसी हो, चाहे तो ब्रोंकाइटिस की खांसी हो या टीबी की खांसी हो या अस्थमा रोग यानी सांस रोग, दमा रोग की खांसी हो, सभी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए यह बहुत ही अच्छा और रामबाण नुस्खा आज हम आप लोगों के सामने बताने के लिए यह वीडियो बनाया है। आपको जब तक इस दवा का प्रयोग करना है तब तक धूम्रपान बिल्कुल नहीं करना है। अगर किसी प्रकार का आप चाहे सिगरेट का नशा करते हो या बीड़ी सिगरेट लेते हैं तो इनका धूम्रपान नहीं करना है। अल्कोहल अगर सेवन करते हैं तो अल्कोहल का सेवन नहीं करना है। ध्यान रखिए दोस्तों, खट्टी चीजें आपको नहीं लेना है। नींबू है, मौसमी है, संतरा है, खट्टे पदार्थ खट्टे पे कोई भी नहीं लेना है। आपको ठंडी चीज़ों से परहेज करना है। फ्रिज में रखा हुआ कोई चीज़ भी आपको नहीं खाना है। चावल नहीं खाना है, उड़द की दाल नहीं खाना है, ठंडी चीज़ों को एकदम नहीं खाना है। एक मार्केट में बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं शीतोपलाद चूर्ण, हमारे यहाँ भी ये बनाया जाता है। हम अपने हाथ से बना करके तैयार करते हैं। बाकी आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए। शीतोपलाद चूर्ण ये मार्केट में मिल जाता है, लगभग हर जगह मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध होता है। इसमें 3 से 4 ग्राम शीतोपलाद चूर्ण लेना है और 1 चम्मच शहद लेना है। शहद में मिला करके सुबह शाम इसको चाटना होता है। और जब इस चूर्ण को आप शहद में मिला करके चाटें तब आपको क्या करना है, पानी कुछ देर तक नहीं पीना है, उसके बाद पानी पीना है। अगर हो सके तो आप उबला हुआ पानी पीजिए, कच्चा पानी एकदम नहीं ही पीना है। परहेज कीजिए, 101% खांसी बंद हो जाएगी। पहली खुराक में खांसी बंद हो जाएगी। अगर स्वरभंग हो गया है, गला बैठ गया है, आवाज़ साफ से नहीं निकलती है या सांस नली में सूजन आ गई है या बात करने में दम घुटने लगता है, आवाज़ बैठी बैठी निकलती है, चाहे तो आपका पेट अगर खराब रहता है या पुराना जुखाम है, कब्जर रहता है, सर्दी जुखाम एकदम सही हो जाता है। अंदर अगर आपके पुराना बुखार है, नहीं निकलता है, कब्जर रहता है, एकदम सही हो जाता है। अगर आपको शुगर की बीमारी है तो इस चूर्ण को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, अगले वीडियो में हम नए नुस्खे के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।